اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله وصلى الله على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما على بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله. واقعے کا عنوان بنی اسرائیل کی گائے. کل ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص کا قتل ہوا اور کسی بھی طریقے سے قاتل کا پتہ نہ لگ سکا، یہاں تک کہ اب دو مختلف قبیلے کے لوگوں نے ایک دوسرے پر الزام تراشیاں شروع کر دی. یہ موقع تھا کہ جب نبی اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو امر پروردگار آیا کہ اگر قاتل کو تلاش کرنا ہے تو ایک گائے ذبح کرو. یہاں بنی اسرائیل نے بہت سے سوالات کیے، اس امر میں تاخیر کرنا چاہی، اس کو ڈیلے کرنا چاہا. نتیجے میں خدا بھی فوری طور پر ان کے سوالوں کے جواب بھی فراہم کرتا رہا، اور چونکہ ان کی سوال کرنے کی نیت اچھی نہیں تھی لہٰذا جواب میں ان کے لیے اس کام کو کرنا مشکل تر ہوتا چلا گیا، اور گائے کی ایسی ایسی خصوصیات خدا نے ان کے سوال کے جواب میں انہیں بتائی کہ اب اس گائے کو تلاش کرنا خود ایک مشکل کام تھا. اب جب بنی اسرائیل نے اس گائے کو تلاش کرنا شروع کیا تو اب یہ گائے انہیں کہاں ملی؟ خدا کا ایک عجیب لطف ہے، خدا کی ایک عجیب حکمت ہے. انسان عام طور پر یہ جان نہیں سکتا، سوچ نہیں سکتا، تصور نہیں کر سکتا کہ خدا کے کس امر میں، کس کام میں کون سی حکمت پوشیدہ ہے. اور وہیں بعض اوقات ایک گروہ کے لیے سزا کسی اور کے لیے جزا بن رہی ہوتی ہے. جب بنی اسرائیل نے ان تمام کوالٹیز والی گائے کہ جس کا رنگ بھی زرد یعنی یلوئش ہو، جس میں کسی قسم کا عیب نہ ہو، عمر کے درمیانی حصے میں بھی ہو، کبھی کھیتی باڑی کے لیے استعمال بھی نہ کی گئی ہو، جب اتنی ساری کوالٹیز اور صفات والی گائے تلاش کرنا شروع کی تو پوری قوم میں یہ گائے سوائے ایک نوجوان شخص کے کسی کے پاس نہ پائی. اور چونکہ امر خداوندی آ گیا تھا، اور اس دور میں جب قومیں اپنے پروردگار کے امر کی نافرمانی کیا کرتی تھیں تو ان پر عذاب آنے میں تاخیر نہیں ہوا کرتی تھی، لہٰذا اس قوم کے لیے یہ بھی ضروری تھا کہ جلد از جلد امر خداوندی کو پورا کیا جائے. تو اب مجبوراً ان لوگوں نے اس نوجوان سے اس گائے کو ایک انتہائی بڑی قیمت پر خرید لیا. یہاں یہ بات واضح رہے کہ یہ نوجوان کون تھا اور کیوں خدا نے بنی اسرائیل کو ان کے سوالات کے جواب میں ایسی کوالٹیز اور اوصاف بتائیں جو صرف اس نوجوان کے پاس موجود تھی، اس کے سوا کسی کے پاس موجود نہ تھی. تو یہاں مؤرخین اور مفسرین اس کی وجہ یہ لکھتے ہیں کہ یہ نوجوان ایک انتہائی نیک سیرت، ایک انتہائی باکردار شخص تھا کہ جس کے تمام خصوصیات میں ایک خصوصیت بہت زیادہ بارز تھی، آشکار تھی، عیاں تھی. وہ یہ تھی کہ یہ اپنے والدین کا انتہائی فرما بردار تھا، اپنے والدین کا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا. یہاں تک کہ ایک روز ایسا آیا کہ اس نوجوان نے کوئی تجارتی سودا کیا کہ جس میں اسے بہت زیادہ فائدہ ہونے والا تھا، لیکن شرط یہ تھی کہ قیمت فوراً ادا کی جائے. اب جب یہ نوجوان قیمت ادا کرنے کے لیے اپنی تجوری کی چابیاں حاصل کرنے پہنچا تو کیا دیکھا کہ چابیاں اس کے والد کے بستر پر تکیے کے نیچے رکھی ہوئی ہیں اور والد گہری نیند میں سو رہے ہیں. اس وقت
इस नौजवान की नेक सीरत और नेक तरबियत का इजहार हुआ और इसने अपने वालिद की चंद साआतों की नींद पर अपने उस ज़िंदगी के सबसे बड़े मुनाफा बख्श सौदे को ठुकरा दिया। लेकिन खुदा किसी का कोई अमल ज़ाया नहीं होने देता, खुसूसन वालिदैन के साथ की गई नेकी कि जिसका अजर इंसान को दुनिया में भी दिखाया जाता है और आखिरत में तो यकीनन बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो खुदा ने इस नौजवान को इसकी इस नेकी का, इस एक नेकी का, अपने वालिदैन खुसूसन वालिद के साथ इस हुस्ने सुलूक का, इस अच्छे सुलूक का बदला और सिला ये दिया कि अब बनी इसराइल को ऐसा अमर किया, ऐसी गाय को तलाश करने का अमर किया कि जो सिर्फ इसके पास मौजूद थी, और बनी इसराइल के पास कोई चारा नहीं था सिवाय इसके कि मुँह मांगी कीमत पर इससे इस गाय को ख़रीद कर ज़िबा किया जाए। नतीजे में इसे इस गाय के सौदे में बहुत ज़्यादा मुनाफा हुआ। जो सौदा इसने वालिद के एहतराम में छोड़ा था, उनकी नींद पर जिस सौदे को कुर्बान किया था, उससे कई गुना ज़्यादा सौदा फ़ायदा इसे इस गाय के सौदे में और इस डील में हासिल हुआ। अब जब बनी इसराइल इस गाय को लेकर नबी अल्लाह के पास आए हैं, तो अब इन्हें हुक्म हुआ कि अब इस गाय को ज़िबा करो। ज़िबा भी कर दिया। बहुत से लोग ऐसे थे कि जिनका इतनी कीमती गाय को ज़िबा करने का दिल भी नहीं चाह रहा था, लेकिन अम्र खुदाबंदी था और कोई चारा भी नहीं था। बहरहाल चाहते न चाहते गाय को ज़िबा कर दिया गया। अब यहाँ सवाल कि कातिल को गिरफ़्तार करने से और कातिल का पता लगाने से इस गाय का क्या ताल्लुक़ हो सकता है? यहाँ नबी अल्लाह मूसा के हाथों अल्लाह ने अपना एक और मौजज़ा दिखलाया, और वो ये कि हुक्म हुआ कि इस गाय के ज़िबा शुदा जिस्म का कोई एक उज़्व उठाओ और उस मक्तूल की लाश पर मस करो, उसे मारो। तो इस मुर्दा गाय के जिस्म के एक उज़्व से वो मक्तूल ज़िंदा हो जाएगा और ख़ुद अपने कातिल का नाम बताएगा। और बिलफ़ैल ऐसा ही हुआ। मुर्दा गाय, ज़िबा शुदा गाय का उज़्व उठाया गया, उस मक्तूल के जिस्म पर जब मारा गया, जब ठोकर लगाई गई, तो वो मक्तूल एजाज़ खुदावंदी से, अम्र खुदावंदी से दोबारा ज़िंदा हुआ और उसने अपने कातिल के तौर पर अपने चचाजाद भाई को नामज़द किया। और यूँ ये इंतहाई मुश्किल क़ज़िया, ये इंतहाई मुश्किल केस एजाज़ खुदावंदी के ज़रिए से सॉल्व हो गया। यहाँ यकीनन ये सवाल उठता है, और इस वाक़े में कई हिकमतें और असबाब के, जिनमें से एक ये भी है कि क्या अल्लाह इस बात पर कादिर नहीं था कि फ़क़त इरादा करता और वो मक्तूल ज़िंदा होकर अपने कातिल का नाम बता देता? मेरे नौजवान दोस्त, यंगस्टर्स, खुसूसी तवज्जो कीजिएगा इस लॉजिक पर कि जो क़ुरान हमें जा बजा सिखाता है, और इस वाक़े में भी इसका इजहार हुआ। क्या खुदा इस बात पर कादिर नहीं था कि बग़ैर किसी वास्ते और वसीले के ख़ुद अपने अम्र से दोबारा उस मक्तूल और मुर्दे को ज़िंदा कर देता और वो ख़ुद नाम बता देता कातिल का? क्या इससे भी बढ़कर क्या खुदा जब नबी अल्लाह मूसा कलीम खुदा को ये हुक्म दे सकता है कि गाय ज़िबा करो, तो क्या डायरेक्टली कातिल का नाम नहीं बता सकता था? नहीं, उस खुदा का निज़ाम यह है, उस खुदा की हिकमत यह है कि वो हर हर काम में वसीला बनाया करता है और अपने बंदों को भी वसीला इख्तियार करने का हुक्म देता है। यहाँ खुदा की कुदरत पर कोई एतराज़ नहीं है, बल्कि खुदा जिस चीज़ को अपने उमूर को अंजाम देने के लिए, अपनी हिकमतों को अंजाम देने के लिए वसीला बना दे, ये उस चीज़ की अहमियत पर दलील बन जाया करता है। फिर यहाँ ये बात भी वाज़े रहे कि अब गाय आ गई, क्या नबी अल्लाह मूसा का रुतबा इस गाय से कम था? क्या ख़ुद नबी अल्लाह मूसा ठोकर मारते तो मुर्दा ज़िंदा नहीं हो सकता था? हमने देखा कि नबी अल्लाह ईसा ने यह मौजज़ा दिखाया, ख़ुद ख़ातमुल औसिया हज़रत अमीरुल मोमिनीन ने अपनी ज़िंदगी में ये मौजज़ा दिखाया।
तो क्या कलीमा खुदा मूसा ये मौजज़ा नहीं दिखा सकते थे? नहीं दिखा सकते थे, लेकिन खुदा की हिकमत का तकाजा कुछ और था, गाय लाई गई। फिर सवाल, क्या जिंदा गाय से अगर उस मुर्दे को ठोकर मारी जाती तो क्या वो मुर्दा उठकर अपने कातिल का नाम नहीं बता सकता था? उस खुदा के एजाज में ये भी मुमकिन है, लेकिन हिकमत खुदावंदी थी कि अब गाय को ज़िबा किया जाए और उसके मुर्दा उज़्व से एक मुर्दे को ठोकर मारी जाए और अब जाकर वो ज़िंदा हो जाएगा। उलमा फरमाते हैं कि इस वाक़े का ये नुक्ता माद और रोज़े क़यामत की हक्कानियत पर एक बहुत बड़ी दलील है। वो खुदा कि जो युखरिजुल हय्या मिनल मय्यित है, कुरान की एक और आयत, मौत से ज़िंदगी को निकालता है, मुर्दनी से ज़िंदगी को निकालता है, मुर्दे से ज़िंदा को निकालता है, ज़िंदगी बख्शता है। यहाँ इस वाक़े में इसकी अमली तफसीर हो गई। वो खुदा कि जो एक मुर्दा जानवर के एक मुर्दा उज़्व से किसी मक़तूल को ज़िंदगी दे सकता है, क्या उसके लिए ये कौन सी बड़ी बात है कि जब इंसान का बदन फना हो जाए और मिट्टी का हिस्सा बन जाए तो अब रोज़े क़यामत वो दोबारा इंसान को ज़िंदगी बख्श सके? तो ये वाक़या अकीदे में भी फ़ायदा रखता है, माद और क़यामत पर भी दलील है। ये वाक़या एक और अकायदी नुक्ते यानि वसीले पर बड़ी बेहतरीन दलील है। कोई शख्स आज के बाद अगर वसीले का इनकार करता हो तो उससे फ़कत सवाल करें, क्या खुदा डायरेक्टली कातिल का नाम नहीं बता सकता था, फिर उसने इतने वसीले क्यों इख्तियार किए? तीसरा अहम तरीन लेसन जो हमें इस दूसरे हिस्से से मिलता है वो क्या है कि वालिदैन का एहतराम, उमूमी तौर पर कोई भी नेकी रायगा नहीं जाती। फ़मन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, जो शख्स भी ज़र्रा बराबर भी नेकी करेगा वो उसे ज़रूर देखेगा। अब इसे आप कर्मा इफ़ेक्ट कहिए या कुछ भी कहिए, ये कानून कायनात है, ये कानून कुदरत है, ज़र्रा बराबर नेकी ज़ाया नहीं होती। और ख़ुसूसी तौर पर वो नेकी के जो इंसान अपने करीबी रिश्तेदारों और ख़ुसूसी तौर पर अपने वालिदैन के साथ जब इंसान कोई नेकी करता है तो वो नेकी उसे बहुत जल्दी नज़र आ जाती है, इस ज़िंदगी में भी नज़र आती है और उस आलम में भी ये नेकी उसे फ़ायदा देती है। कितने ऐसे लोग हैं कि जो अपने प्रोफेशन में, अपनी तिजारत में, अपनी तालीम में इंतहाई कामयाब हैं और जब उनकी ज़िंदगी के हालात को कुरेदा जाए, जब उनसे सवाल किया जाए तो एक ही बात नज़र आएगी कि वो अपने वालिदैन की बड़ी ही खिदमत किया करते हैं और उसके नतीजे में खुदा उन्हें दुनिया में भी नवाजता चला जाता है। यूँ ये वाक़या अपने तमाम तर हिकमतों के साथ खुदा ने अपने नबी की ज़ुबानी हम तक पहुँचाया ताकि हम इस वाक़े से सबक सीखें और इस वाक़े से इबरत हासिल करें। इसी वाक़े की तरफ इशारा करते हुए आखिरी दो आयतों में इस क़दीये की तरफ इशारा हुआ कि जब गाय ज़िबा हो गई तो अब उस ज़िबा शुदा गाय के साथ क्या किया गया कि कातिल गिरफ़्तार हुआ। सूरह मुबारका बकरा की आयत नंबर 66 और 67 में इरशाद बारी ताला होता है, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون। ऐ बनी इसराइल, उस वक्त को याद करो जब तुमने एक नफ्स को, एक इंसान को कत्ल किया था, फद्दारअतुम फीहा, और उसमें टाल मटोल से काम ले रहे थे। गोया ये इस बात की तरफ इशारा है, बाज़ मुफस्सरीन कहते हैं कि बनी इसराइल के कुछ लोग जो कातिल को जानते थे, जो कातिल के साथ मिले हुए थे, जिनके कुछ फ़ायदे थे, जो नहीं चाहते थे कि कातिल का नाम आश्कार हो, वो इतने तवील सवालात करके इस वाक़े को, इस इंसाफ को टाल मटोल का शिकार कर रहे थे। लेकिन खुदा फरमाता है वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून, जो कुछ तुम अपने दिल में छुपाए बैठे थे खुदा उसे ज़रूर आश्कार करेगा। खुदा के हाँ किसी की बुरी नीयत छुपी नहीं रहती। फ़कुल्ना दुरिबूहु बिबादिहा,
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. پھر ہم نے بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ اب جب یہ گائے ذبح ہو گئی تو اس کے بعض اعضاء کو، اس کے جسم کے کسی ایک عضو کو اس مقتول کے جسم سے مس کرو، اس پر مارو. پھر خدا فرماتا ہے خدا اسی طرح مردوں کو زندہ کیا کرتا ہے، اور خدا اسی طرح تمہیں اپنی نشانیاں دکھایا کرتا ہے تاکہ تم صاحبان عقل میں سے ہو جاؤ، سمجھنے والے لوگوں میں سے ہو جاؤ، انکار کرنے والوں میں سے یا شک کرنے والوں میں سے نہ رہ جاؤ. صدق اللہ العلی العظیم. خدا سے دعا کرتے ہیں کہ اس واقعے کے اسباق بخوبی سمجھ کر، دل میں اتار کر، اس پر عمل کر کے اسے اپنی عملی زندگی کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.